ये बूढ़े जब सामान डिलीवर करने आता है तभी इस अंधी औरत को देखकर उस पर फिदा हो जाता है। फिर ये लड़की सामान लेकर जब दरवाजे बंद कर रही होती है तभी यह थरकी बूढ़े चुके से अंदर आ जाता है। फिर ये बुढ़े उस लड़की को छूने का प्रयास कर रहा होता है। फिर थोड़ी देर बाद ये दरवाजा बंद करता है। तभी लड़की दरवाजे की आवाज सुनकर कहती है, लगता है मेरे पति आ गए हैं। फिर ये बुढ़े उसे इधर उधर छूने लगा है। इधर इसके पति ऑफिस से घर आ ही रहे होते हैं। आगे क्या हुआ वे देखने से दुनिया के असली हीरो हमारे पापा होते हैं जो इस बात को मानते हैं। वहीं इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और जाते जाते कमेंट में पापा के लिए ये इमोजी सेंड ले। तभी पति डोर बेल बजाता है तो ये सुनकर भागने लगता है। तभी पति को पता चलते उसे पकड़ने को भागते हैं।